in the heart of the तो woods. हेलो गाइस, तो कैसे हैं आप लोग? Tall trees surround you, नए वीडियो their के साथ shadows जिसमें stretching हम लोग long on the लेके dirt आए हैं path नया ahead. गेम प्ले, जो कि The इसका road है is ट्रक rough, वाला but the गेम। truck roars to life, ready to take on the challenge. With every turn, the इसके sound अपन of को the नकल forest echoes पहुंचानी है, around, यहाँ पर भी and the weight of पहुंचानी the हो, लेकिन अभी cargo मुझे is खुद a नहीं reminder पता, of the journey's importance. जो कि थोड़ी देर से स्टार्ट हो रहा है। यहाँ से अपन लोग करेंगे स्टार्ट नाउ। गाना बंद करेंगे, नहीं तो कॉपीराइट आ जाता है भाई। ये नकली पहुंचानी है अपन लोगों को, कहाँ पर पहुंचानी है मेरे को नहीं पता, क्योंकि मैंने भी नहीं खेला अभी ये गेम। भाई यहाँ पर बस बहुत अच्छा ही लग रहा है, वैसे गेम प्ले बहुत अच्छा है। इसी के अंदर बने रहे हमारे वीडियो में। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। और अगर आप इसी प्रकार और भी ज़्यादा नए गेम खेलना चाहते हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम नए से नए गेम लेके आते रहते हैं। इसी प्रकार और ज़्यादा नए गेम ले आते रहते हैं हम अपने चैनल पर। भाई एक्सीडेंट कर दिया। अरे बस करेंगे इसको तो, बेचारा बाइक वाला तो दबी गया। अरे यार रिवर्स ही नहीं हो रहा यार। अरे यार ये तो कहीं जा रहा है यार। भाई यहाँ एक्सीडेंट होने की वजह से ना हमारा डंपर चला गया अपना, बोले तो ट्रक। इसी के साथ आप बने रहे वीडियो जो कि कंप्लीट हो ही नहीं वाला है। तो यहाँ पर हो गया एक कंप्लीट। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लोग कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, करिए काट रहे हैं। Ahead, new challenges await. Take a moment